हेलो फ्रेंड्स, ये गाड़ी Hyundai i10 है और इस गाड़ी पे अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ गाड़ी की मिसिंग। एक्चुअल में मिसिंग करना हम लोग सुनते तो हैं कि गाड़ी मिसिंग कर रही है, लेकिन मिसिंग होती क्या चीज़ है वो मैं आपको दिखाता हूँ और किन किन तरीक़ों से इनको डायग्नोस कर सकते हैं। मिसिंग क्या चीज़ है वो इस गाड़ी में मैं आपको दिखाता हूँ। बाकी भी और सारे काम मैं इसमें कर रहा हूँ, कुछ इलेक्ट्रिकल फॉल्ट है वो भी सॉल्व करूँगा, एक एक करके वो वीडियोज़ भी आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये है इंजन और ये इंजन स्टार्ट है। स्टार्ट इंजन में मिसिंग बहुत सारे लोग थोड़ा बहुत समझ जाते हैं कि हाँ मिसिंग किसको कहते हैं, लेकिन अभी भी काफ़ी लोग ऐसे हैं जो मिसिंग समझते नहीं है। एक्चुअल में इंजन मिसिंग कर क्या रही है, गाड़ी मिसिंग का मतलब क्या है, क्या हो रहा है, वो लोग डिपेंड रहते हैं टेक्नीशियन के ऊपर कि हाँ टेक्नीशियन उनको बताएगा। तो ये छोटा सा मेरा पॉइंट है, इससे आप भी समझ सकते हैं कि मिसिंग अगर मेरी गाड़ी कर रही है तो उसमें क्या कंडीशन होगी। इंजन की मिसिंग ध्यान से देखिए, इंजन की मिसिंग क्या है, यानी कि इंजन हल्का सा वाइब्रेट करेगा, उस जगह पे एक बार ऐसे ऐसे करके वाइब्रेट कर देगा। जैसे ही मैं इसका एक्सीलेटर दूंगा, ये कोशिश करता हूँ सुनाने की, शायद आप सुन पाएं आवाज़। इसकी बीच में एक वाइब्रेशन सा आएगा, चेंज होगी बीच बीच में। ऐसे बीच में ऐसा फील होता है, ऐसा ये यानी कि बीच में अचानक से झटका ले रही है, कोई भी एक सिलेंडर जो है वो मिसिंग कर रहा है, तो इसी को बोलते हैं हम लोग मिसिंग। तो ये देखिए ये गाड़ी है, इंजन स्टार्ट है। अब मिसिंग का मतलब क्या होता है कि कोई भी एक सिलेंडर, सपोज देखिए इसमें 4 सिलेंडर है, 1 2 3 4, इन 4 सिलेंडर को टाइम टू टाइम फायर करना होता है। अब कोई भी एक सिलेंडर अगर फायर करना बीच में मिस कर दे, साइकिल टूट जाए, तो उसको हम कहेंगे मिसिंग, यानी कि एक सिलेंडर प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है। अब प्रॉपर वर्क ना करने के रीज़न कई हो सकते हैं। पहला रीज़न तो ये हो सकता है कि साहब उसको इलेक्ट्रिकल कनेक्शन ना मिल रहा हो, यानी कि स्पार्क ना हो रहा हो। देखिए इंजन में फायर जब होता है तो वो 2-3 चीज़ें उसके लिए ज़रूरी होती हैं। पेट्रोल उसको टाइम पे मिले, एयर टाइम पे मिले, और साथ में जो एक स्पार्क होता है जो उसको बर्न करने के लिए, वो टाइम पे मिले। अब इन तीनों चीज़ों में कोई भी एक मिस्टेक होगी तो फिर वहाँ पे वो सिलेंडर फायर नहीं करेगा। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उस टाइम पे वॉल्व जो है, वॉल्व में से कोई एक वॉल्व मिस्टेक कर रहा हो और वो वॉल्व कोई खुला रह जाए, कंबशन ना हो, यानी कि प्रेशर ना डेवलप हो। तो वो जो प्रेशर ना डेवलप होने वाला रीज़न है वो तो लंबा होता है, फिर उसके लिए हमको हेड उतारना पड़ता है। अभी बात करते हैं इन पॉइंट्स के ऊपर। इन पॉइंट्स में क्या होता है कि देखिए इलेक्ट्रिकल स्पार्क अगर इंजन को नहीं मिला टाइम पे तो क्या होगा, वो सिलेंडर उस टाइम पे फायर नहीं करेगा। और मिसिंग कैसी आएगी, ये इंजन वाइब्रेट करेगा। वाइब्रेशन कैसा अभी आप समझ नहीं सकते, इंजन तो चल रहा है, लेकिन वो वाइब्रेशन क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ। जरा ध्यान से देखिए इसको, वाइब्रेशन कैसे होता है। अभी मैं थोड़ा सा इसका थ्रोटल बढ़ाता हूँ। ये जैसे ही मैंने थ्रोटल बढ़ाया तो आप वो देखेंगे एक बीच में झटका सा वाइब्रेशन सा इस पर आ रहा है। ये आप लोग क्लियर देख सकते हैं, जैसे मेरा हाथ वाइब्रेट कर रहा है। ये बीच में है मिसिंग, यानी कि इसमें कोई भी एक सिलेंडर जो है वो प्रॉब्लम कर रहा है। किस वजह से कर रहा है, या तो उसके पास प्रॉपर फ्यूल नहीं पहुंच रहा है, और या तो उसके पास क्या हो रहा है कि प्रॉपर करंट नहीं पहुंच रहा है। करंट पहुंचने के लिए सप्लाई देखिए, वो इग्निशन कॉइल, ये इग्निशन कॉइल, यहाँ से करंट आता है और ये करंट स्पार्क प्लग में जाता है, तभी टाइम टू टाइम स्पार्क होता है। अब किसी में स्पार्क नहीं हो रहा है या फिर फ्यूल वाले सिस्टम में प्रॉब्लम है, यानी कि इंजेक्टर में फ्यूल नहीं आ रहा है, तो इसके लिए हमको करना क्या होता है, टाइम टू टाइम, यानी कि पहले हमने क्या करना है, एक इंजेक्टर का प्लग निकालना है और फिर इंजन को देखना है कि इंजन की नॉइज़ चेंज हो रही है। अगर कुछ और चेंज हो जाती है नॉइज़, इसका मतलब कि ये वाले सिलेंडर में फॉल्ट नहीं है। फिर दूसरे वाले को निकालना है इसी तरह से। दूसरे वाले को निकालने के बाद अगर इंजन में कोई नॉइज़ चेंज होती है, यानी कि वाइब्रेशन और बढ़ जाती है, तो इट मीन्स कि यहाँ भी प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरह से जिस भी प्लग को निकालने के बाद आपके इंजन की कंडीशन चेंज ना हो, यानी कि इंजन एज इट इज़ चलता रहे, फिर आपको समझ में आ जाएगा जी यही वाला सिलेंडर प्रॉब्लम कर रहा है और इसी सिलेंडर की वजह से इसमें जो है ये मिसिंग की प्रॉब्लम है। उसके बाद वो फाइंड करना होगा कि यहाँ पे सप्लाई ऑयल की प्रॉब्लम है या फिर इलेक्ट्रिकल का कोई प्रॉब्लम है।
तो ये थी इंजन की मिसिंग। आपको समझाने का मकसद ये था कि आप लोग समझ जाएं कि मिसिंग क्या है और वो क्यों होती है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको समझने को तो मिला ही होगा, साथ साथ क्लियर समझ गए होंगे कि इंजन की मिसिंग क्या होती है। साथ ही इसके और भी वीडियोज़ आएंगे, वो भी मैं आपको जल्दी बताऊँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।